आए खेत पे और 300 देंगे ये काटना। हाँ वो कितना है? बात नहीं है, उधर ये छोटा है ना, उधर तक देख कितना कितना छोटा है। देखो ये बड़ा है, बेचारा बीमार है। मैंने आज इसको लाया 400 दे दो, आम खादी इसको खत्म करेगा आज कसम से। वो लड़की ऐसे था, आम किया अब वो भी काटना, अब 300 देंगे, कोई मसला नहीं। क्यों बच्ची, ठीक है ना? चलो आ जाओ, खाओ खाना पहले। हाँ आज गर्मी भी ज्यादा है। जो ऊपर वाला खेत है ये बस ये हमने उठाया, खत्म किया। अब वो है बस, इंशाल्लाह ये भी ख़त्म करेंगे आज ही। हमारे पैरोट साहब इधर है, हमारी चिड़िया साहब इधर है, फुल एंजॉय कर रहे हैं दिन भर। वो बेचारे डर रहे हैं, पता नहीं क्यों। चलो पहले इनको देता हूँ मैं अखरोट। हेलो पैरोट साहब। हाँ ये डर रहे हैं, पता नहीं क्यों। लगता है जो ये पैरोट साहब है ना, मुझे इनको छोड़ना पड़ेगा क्योंकि ये डरते अभी तक सेट ही नहीं हो रहे। 2-3 दिन हो गए इनको, ये अभी तक सेट ही नहीं हो रहे, डरते हैं। देखो कब हो जाएंगे। मैं बोल रहा था मैं और बर्ड्स लाऊंगा, कमन बलायन मज। जब ये सेट हो जाएंगे ना तभी मैं लाऊंगा और बर्ड्स, क्योंकि उन पे भी ध्यान रखना, फिर इन पे भी ध्यान देना। ये तो टेंशन की बात है ना। देखो ये अभी तक डर रहे हैं, यही मसला है, क्या करूं। हेलो पैरोट साहब, अखरोट भी खाया आपने? लो, क्या करूं इन दोनों का। मुझे लगता है इनको मुझे छोड़ना ही पड़ेगा। डर के मारे कहाँ जा रहे, देख। अभी तक इनका नाम भी नहीं रखा, चलो सोचेंगे इंशाल्लाह इनका नाम, क्योंकि मैं भी बीमार था। दिन ब दिन तबीयत खराब ही जा रही है, फ़र्क नाम की कोई चीज़ ही नहीं आ रही है। क्या करूं, इन्होंने तंग किया। क्या मसला है तुझे? हाँ रुका, पानी ख़त्म हो गया। एंजॉय कर रहे फुल, वो डर रहे बेवकूफ़।